ए लड़की, पागल है क्या? ये लड़की फौजी के हाथ में सुई चुभा देती है, जिसके बाद ये फौजी उसको रोकता है। तभी ये आदमी फौजी से लड़ने लगता है, तो वह लड़की उसको वहां से चलने के लिए कहती है। तभी इस आदमी का फोन आ जाता है। तभी लड़की कागज में लिखकर हेल्प मांगती है। तभी फौजी उस आदमी के पास जाता है और उसको अपनी बातों में फंसा लेता है। इतनी देर में लड़की वहां से निकल जाती है और पुलिस को ले आती है। पुलिस को बताती कि ये मेरा किडनैप करके ले जा रहा था, मुझे इस फौजी ने बचाया। जिसके बाद पुलिस इस आदमी को पकड़कर ले जाती है और ये लड़की फौजी को एक सैल्यूट मारती है।